Okay, everyone, please, there's a lot of effort that has gone behind. Everyone, so again, a symphony between history and culture which reflects the unity and joy. The opening act is a celebration that brings together the natives of the state, aptly called God's own country, performing to Tiruvadira Kali. I hope I've got that right. This group from across teams, Surabhi, Lippi, and Rifan from Team Urban, and Usha Man from HR, shows that how Onam makes us one. Give it up for them. She was literally bullied by us. Fantastic. Very nice. Okay, our next performer, Cheerleader by Omi, is the go-to song for one of these three homely musketeers. Transforming blank pages into abstract masterpieces could leave Picasso scratching his head. Okay. He is a scribbler on a best dad mission with these lines. Presenting Deepesh from Team Health. Deepesh. Hi, everyone. I hope you can hear me at the back. Yeah? Okay. So this is for my boy, Meer, and here he is. So here it goes. Life is a journey of shooting stars, the wind is sunshine, where some rise while others rise above. When most struggle, few make it to the top. It is a journey towards light when the night seems dark. It twists and turns like riding the ocean waves. Few ducks and most jumps are enough to stay afloat. While the pendulum keeps swinging and time keeps ticking, it is a journey of struggles, of smiles, of losses and glories, of a mother and a child, where the destination seems faded. Fortunate are those who count their blessings, who believe in its magic. Life is a journey of travelers in deserted land, with only hope to survive, where every day is a miracle and every hour a chance to make things right.
to build your character, to become a glorified soul, to be the blessed one devoted to the Creator. Thank you, and thanks me. Thank you, Dipesh. Thank you. Everyone at the back, please, we request everyone to be quiet because there's a lot of effort, there's a lot of bullying, there's a lot of here and there that is gone. Please, everyone come in front, please sit. Please sit, these are your people who are performing. All right, the next in line, 1 second. I need my eyes. Please come and sit, there are some chairs here. Satvika. That job. And now I'll do this. And now I'll do this. Come and sit, please, everyone, wherever you can find. Okay. How can a celebration be complete without the phenomena of Punjab? With a music that unites, has a genre of its own, and trust me, it doesn't take itself too seriously. Picking up musical notes from family functions and gathering is Sanjita from Team CKD, who brings to the soil and spirit, mind you, not literally, of Punjab with her folk song. Give it up for Sanjita. Okay, it's a Punjabi song, and first of all, I'm not a singer, so just please bear with me. And I was also bullied to sing. बूहे बारियां ते नाले कंधा टपके मैं आवांगी हवा बनके बूहे बारियां चन चढ़िया ते सारे लोकी पाए तक दे डूंगे पानिया चले को दीवे पाए भल दे कंधे लग जांगी कच्चा घड़ा बन के कंधे लग जांगी कच्चा घड़ा बन के मैं आवांगी हवा बन के बूहे बारियां है बूहे बारियां मुकद्दरा दिले के हाय मिट नहीं हो सक दे मिट नहीं हो सक दे मैनू रब ने बनाया तेरे लई ओए मैनू रब ने बनाया तेरे लई ओए मथे तेरा नाम लिख के बूहे बारियां हाय बूहे बारियां बाजीश के दी जित लूंगी सोनिया बाजीश के दी जित लूंगी सोनिया मेरा भी तो दुआ मंग के बूहे बारियां A big round of applause. Thank you. That was lovely. Okay. Now shifting to the new normal. We have the next in line. He is a foodie, a travel enthusiast. Ratan sir? He's a foodie, travel enthusiast, and a gamer. And if that's not enough, he moonlights as an artist too. His collection of cartoons, caricatures is to die for. E-joining with us is Abraham from Team Urban Shimla. Give it up for him. And he's also joined virtually so he can hear all of us. Yes, Abraham is there. Da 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 da
So this is actually, we have unearthed VIP talent like this. Okay. Another one on the virtual, another one virtually joining us is, imagine stepping onto the dance floor with a heart full of anticipation and a soul brimming with energy. Joining us virtually with a dance performance that blends skill, humor, heart is Priya Negi from Bhopal Team Urban. Thank you.
Hello, Priya. So we have Priya joining us. Her camera is on. Thank you, Priya. That was fantastic. आपको लाइव कर लो वही बहुत है सर आप यहीं कर लो फिर ओके हियर्स अनदर वन ओके वी हैव अनदर म्यूजिक मास्टरो इन द हाउस ई हाउस रदर हैविंग ट्रेन्ड फॉर्मली हर जर्नी थ्रू द रियाम ऑफ म्यूजिक इज अ सेलिब्रेशन ऑफ सिम्फनी एंड मेलोडी from turning sneezes into sonatas and transforming operas into tales of toasters is Manisha from team education joining us virtually Manisha unfortunately could not make it to the event Following chess, just to let you know, the second game has also been a quick draw, so they'll be playing for the tiebreaker tomorrow. Everyone, please come in front and sit. It's unfair on the participants, please. Unfair, honestly. And you'll have to pay the beer for the beer. All right. Here's another one without any stage fright. So sit back, relax, and get ready to enjoy another performance that's live in spirit but virtual in execution from King Shook, Team Urban. Oh.
This was karaoke at home with his family, with his friends at his place. Very nice. Very nice. Thank you so much. And these two guys made this event. And I was looking for that to attend. Anyways, and all the best to the participants at Team Super 25 and all the organizers. Thank you so much. Thank you, Kingsho. Everyone, please, please. We have to quickly close this on time. Please, please, everyone, please come in front. Absolutely, sir. This is not... everyone, appraisal is around the corner. Please be seated. Who you're being watched. Whoever is not on their seat, appraisal is around the corner. We've taken pictures. And beers are going to be soon chargeable. All right. Moving on. Everyone, please be quiet. And everyone, yeah. And you're forgetting that you're all live. You're being watched live. Okay. What happens when a bathroom singer graduates to giving a stage performance? The result is a light-hearted adventure filled with missteps, surprises, and plenty of laughs. Sharing her courageous journey of music is Priyanka from Team Communications. Give it up for Priyanka. Okay, we'll not have any performance till people are seated. Now we stop, we pause this now. Ab to isi pe aana padega. All right, okay. It requires the MD and the CEO to do this. thank you. All set? Go. Thank you.
doesn't matter, we play it again. Okay. Rewind, rewind, please, slightly. Okay, from the land where poetry of nature embarks on a voyage to infinity, is this fresh face, Sir IP. With a keen interest in sports and dance right from school, she went on to learn classical dance, topping it up with a diploma in Kathak. Presenting to you is Ishita Dhar from corporate team with a beat and a feat. या तो
You brought the house down. Okay. If you've ever been to a singing competition, you know that vocal scales are as important as the last slice of pizza. With a pitch-perfect performance and jaw-dropping vocal range mastered right from the age of 10, her penchant for raw energy of psychedelic rock and metal blends beautifully with the classical music. Here's Samriddhi from Team Health again with her terrific performance.
Okay, he's not new to, since the lights have gone off, we are again going back to the virtual world. He's not new to stage performances, having won Kala Pratibha Best Artist Award. He's now ready to show you his musical Kala. Sir? Ma'am? Sir, ma'am? Okay. He is ready to show you his musical kala. E, listen to E. Arun Gangadhar from Health Team in Tamil Nadu. virtually as well. Hi, Arun. I think you need to unmute yourself. Arun, can you hear us? He's... Okay, for translations of this song, you can refer to Roshni in our team. Hi, Arun.
That was wonderful. Very nice. Okay. Thank you. Saregama was ABCD for her. Starting out young, music for her evolved from being an occasional pastime to more profound, something more profound. Please lend your ears, everyone at the back, please lend your ears also. For Ruhi Zehra from Lucknow, taking us through her e-musical journey. Hello everyone, I am Ruhi Zehra from IPE Global Lucknow office. I would like to thank IPE Global for providing us this platform for showing our talent. Here I am singing a mashup song. Hope you like it. Suneha liya jind jaaniya zakhmon ko mere marham ki jagah bas tera chhua chahiye tu hai to mujhe phir aur kya chahiye tu hai to mujhe phir aur kya chahiye udne laga kyun man babra re aaya kahan se ye hausla re ore piya tu hoga zara pagal tune mujhko hai chura tu din sah main raat aana dono mil jaye shaamon ki tarah के धागे तेरी उंगलियों से जाऊंगे किसी की ना मदद ना दुआ चाहिए तो है तो मुझे फिर और क्या चाहिए वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम जय हिंद. थैंक यू सो मच. थैंक यू रूही. Thank you. I think Ruhi has been connected right from the beginning, so give it up for Ruhi, please. Okay. प्यार भरी शायरी ये एक कोशिश है हमारी, लेकिन कमबख्त इंटरनेट कनेक्शन है भारी. लेट मी जस्ट ड्रॉप दिस. ई प्रेजेंटिंग टू यू टू डू अ बेटर जॉब एट शेरो शायरी इज अश्विनी फ्रॉम जयपुर. दिस इज ऑल्सो हम इश्क के परिंदे हैं, आसमानों में नहीं मिलेंगे. हम इश्क के परिंदे हैं, आसमानों में नहीं मिलेंगे. जो इश्क करता है हम उनके मकानों पे मिलेंगे. और खोल के देख तेरे इश्क की किताब के पन्ने, खोल के देख तेरे इश्क की किताब के पन्ने, हम वहीं किसी पेज में गुलाबों से मिलेंगे. खुशबू की तरह बिखरो तो कुछ बात बने, पर्वत की तरह ठहरो तो कुछ बात बने. खुशबू की तरह बिखरो तो कुछ बात बने, पर्वत की तरह ठहरो तो कुछ बात बने. प्रेम एक जरिया है शाम से मिलने का, तुम मीरा बन के दिखा तो कुछ बात बने. मुझे मैखाने का रास्ता बताकर वो मंदिर जाता है, इस तरीके से भी वो मुझसे वफा निभाता. मुझे मैखाने का रास्ता बताकर वो मंदिर जाता है, इस तरीके से भी वो मुझसे वफा निभाता है. ले आता शराब की बोतलें मैं मैखाने से, ले आता
शराब की बोतलें में मैखाने से, मगर वो उन्हीं बोतलों में फिर गंगा जल मिलाता है। उसके एक छुअन से कपकपी छूटती होगी, कहो कैसा लगता है जब वो रूठती होगी। उसके एक छुअन से कपकपी छूटती होगी, कहो कैसा लगता है जब वो रूठती होगी। जमाने में फिरते हैं आशिक कहीं, क्यों तो जमाने में फिरते हैं आशिक कहीं, क्या हाल होगा उनका जिनके इश्क में वो टूटती होगी। Okay, Ashwini, okay. What happens when pencils become bonds and blank canvases transform into portrayals of creativity? Let us together e-celebrate this unique hymn whose hands bring life to paper. The pencil sketch talent extraordinaire. He's Siddharth Jaron from Gwalior for you. Sketch that was done. Okay, moving on, in this vast and wacky realm of internet creativity, there exists a bunch, the video drawing artists, a modern day magician. She wields digital pens and tablets with the finesse of a wizard, conjuring images and stories before our eyes. Everyone hold on to your stylus, because behind the pixels and the polygons is Rethi from Team Tourism Shimla. Thank you very much for watching. Thank you.
give it up for Rethi, everyone. That was some work of art. Not promising a Grammy-level performance here, but what he can guarantee is a showcase of vocal prowess that might not break your glasses. He joining with another MP is Tapan Chaudhary from Lucknow. दीवाना लिख पाया है दिल का तराना देखो खलियारो ठुकरा न देना मेरा नजराना दीवाना लिख पाया दिल का तराना दीवाना लेके आया है दिल का तराना Siddharth, you were saying something. Sorry, we missed it. Siddharth, Jadon. Siddharth? Siddharth, please switch on your camera. Well done, Siddharth. Okay, I think we'll just move on. Okay, a wordsmith like no other, master of sher o shayari and a true poet at heart. With every verse, she paints pictures with words and melodies sharper than stand-up acts. Give it up for Dr. Poorna Nangle from Team Nippy. Hello.
आइए ठीक है. तो आई एम नॉट शायरा, पर भूल चूक माफ़ कीजिएगा. तो हम ओके तो आई डू राइट, कुछ लाइंस मैं लिखती हूँ यूजुअली. तो जैसे हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमेशा कुछ तो लिखते रहता है, हमारे बुक्स के लास्ट पेज हमेशा भरे रहते हैं. तो उसके ऊपर मैंने कुछ लिखा था. तुम्हारा जिक्र मैंने आखिरी पन्नों पर किया है, आखिरी पन्ने बहुत कुछ कह जाते हैं, और अगर उन पन्नों की कहानियाँ ना समझ आए तो वो अहदे मोहब्बत की तरह हमेशा के लिए राज बने रह जाते हैं. तो अब ये तय रहा, तुम मेरा सबसे खूबसूरत राज ही बने रहना. मैं तुम्हें ना समझने का ढोंग बड़े इबादत से रचा लूँगी, और ये कहानी मैं उन आखिरी पन्नों में हमेशा के लिए दफना दूँगी. हम यूजुअली मैनिफेस्टेशन करते हैं, लाइक वी, तो उस मैनिफेस्टेशन के लिए मैंने एक छोटी सी लाइन लिखी थी. अच्छा सुनो, अब तो मन्नत का धागा भी बांध लिया, हमारे किस्से को कहानी बनाने का मजहार भी कर लिया. मजहार मीन्स मैनिफेस्टेशन. अब तो मन्नत का धागा भी बांध लिया, हमारे किस्से को कहानी बनाने का मजहार भी कर लिया. यूं तो इन बातों पे ज़्यादा भरोसा नहीं मेरा, यूं तो इन बातों पे ज़्यादा भरोसा नहीं मेरा, पर तुम्हारे लिए चलो मैंने ये भी कर लिया. मेडिकल बैकग्राउंड से यहाँ पे बहुत लोग होंगे, तो जो मेडिकल के स्टूडेंट है वो यूजुअली अपने 6 से 7 साल अपने घर से दूर रहते हैं. जस्ट नॉट मेडिकल बट और भी लोग रहेंगे, कोई जॉब के लिए तो कोई स्टडीज़ के लिए. तो जब हम वो जगह छोड़ते हैं तब हमारे साथ हम इतनी सारी यादें ले जाते हैं वापस. तो उसके ऊपर एक कुछ है, ये तस्वीर हम में से कईयों के लिए काफ़ी खास है, और कईयों के लिए बस एक आम सा रास्ता. इस रास्ते ने हमें हंसते देखा और अपनों के करीब होकर फिर उन्हीं के लिए रोते देखा. जहाँ चाय और सुट्टे के बिना दिन ना ढलता, वही चिल है यार, कहते हुए इसी रास्ते पर दोस्तों के साथ रात का सवेरा होते देखा. दोस्ती, यारी, प्यार, वफा और एकांत सब यही से सीखा, पर दस्तूर से बनी कहानियों को करीब पाया जब आखिरी बार इसी रास्ते पे खुद को चलते देखा. यहाँ पर काफ़ी लोगों ने डेटिंग ऐप यूज़ किए होंगे. ज़रूरत पड़ी नहीं शायद, लेकिन कर लेते तो बेटर होता. तो यूजुअली डेटिंग ऐप में ये सीन हो जाता है कि एक इंसान हमेशा वन साइडेड हो जाता है और एक नहीं. तो तब लिखा था, तुम दस्तूर से मिले पर दस्तूर से ना मिलने वाले उस डेटिंग ऐप पे. तुम दस्तूर से मिले पर दस्तूर से ना मिलने वाले उस डेटिंग ऐप पे. तुम्हारा हाथ थामे चलना पसंद आने लगा था, पर तुम्हारा हाथ थामे कोई और भी चल रहा था, ये जान के भी अनजान थी मैं. तुम्हारे साथ रहकर पुराने दर्द भूल रही थी, पर ना चाहते हुए भी खुद को तुम्हारे करीब पा रही थी. तुम, तुम्हारा, तुम्हारे, इन सब में सिर्फ तुम हो, पर अफसोस बस तुम ही तो नहीं हो. ये जो अभी मैं कहने वाली हूँ, ये मैंने कुछ 3 या 4 साल पहले लिखी थी. लिखी नहीं थी, ये इंसिडेंस 3-4 साल पहले हुआ था, लिखी मैंने दिल्ली आने के बाद है. As I stood on the platform, waiting for the metro, 1 minute to arrive, a guy standing next to me started humming Meri Pehli Mohabbat by Darshan Rawal. And that song brought back memories I had tried so hard to keep at bay. The lyrics, the tune, they all conspired to break down the walls I had built around my heart. I could feel my subconscious mind riding on the back of his scooty, crossing over a bridge when he pointed out the ship structured like building and was explaining me about it. And out of blue, I started singing the same song.
मेरा दिन भी तू, मेरी शाम तू, मेरे रात के सपनों में तू, मेरी आहटे तेरा नाम ले, ये बात तू मान ले. Pause. He turned back and mocked my singing. I looked at him stunned as he laughed, but even then I couldn't help but love him. His smile, his laugh, they made my heart ache. Not smile, but my heart ache. In that 1 minute, I felt like I relieved the joy and the pain of someone I will never forget. He was the secret everyone knew about, the one that made my heart race and my palms sweat. But he was also the secret I could never reveal, the one that would forever hold a special place in my heart, the one that got away. Thank you. Lovely. Music is not just a collection of notes and melodies, it is a sacred force that touched his soul at a young age. Starting with Gurbani Kirtans, he went on to experiment with music that spanned from blues and classic rock to ghazals and qawwalis. You guessed it right, presenting to you from Health Team, Prabhupreet. Everyone, please be seated and quiet. Sudarshan, hi. Achin, just because you're not performing doesn't mean you can't be quiet. This is a beautiful performance. Please be quiet, everyone. Hello. Hello. Good evening, everyone. So I'll be performing Qawwali today. So Qawwali akele to nahi hogi, Qawwali mein aap sabka saath chahiye. Chahe taaliyon se taal dijiye, chahe suron se sur milaiye. पल चैन नावे सानू एक पल चैन नावे सजना तेरे बिना सजना तेरे बिना हो सानू एक पल चैन नावे सानू एक पल चैन नावे सजना तेरे बिना सजना तेरे बिना साडा कल्या जी नहीं लगना साडा कल्या जी नहीं लगना सजना तेरे बिना सजना तेरे बिना सजना तेरे बिना हो सानू एक पल चैन ना आवे सानू एक पल चैन ना सजना तेरे बिना सजना तेरे बिना न छेड़ो हमें हम सताए हुए हैं बहुत जख्म सीने पे खाए हुए हैं सितमगर हो तुम खूब पहचानते हैं तुम्हारी अदाओं को हम जानते हैं दगाबाज हो तुम सितम ढाने वाले परे बे मोहब्बत में उलझाने वाले
ये रंगी कहानी तुम्ही को मुबारक, तुम्हारी जवानी तुम्ही को मुबारक, हमारी तरफ से निगाहें हटा लो, हमें जिंदा रहने दो ऐ हुस्न वालों, काली काली जुल्फों के धंधे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ऐ हुस्न वालों, काली काली जुल्फों के धंधे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ऐ हुस्न वालों, काली काली जुल्फों के। इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मैं इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया, मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मुझको हर गम से रब ने बरी कर दिया, मैं सजाता था सरकार की महफिलें, लम्हा लम्हा है मुझ पर नबी की अता, लम्हा लम्हा है मुझ पर नबी की अता, दोस्तों और मांगू मैं मौला से क्या, दोस्तों और मांगू मैं मौला से क्या, क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे, क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया, क्या ये कम है भला, क्या ये कम है भला, क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा। You may want to check with Himanshu how he recruits people. Bunch of talent, amazing. Okay, so lights out again, we're back to the virtual. He has always sung behind closed doors with music only for his ears, but I guess credit goes to Appush and persistence. He makes his public e-debut with his music bite. E-joining is Mohit Joshi from Project Rajpush, Dungarpur, Rajasthan. Mohit Joshi, give it up for Mohit Joshi. करार है कि नहीं,
के बता मेरी तरह तेरा दिल बेकरार है कि नहीं दबा दबा सा सही दिल में प्यार है कि नहीं झुकी झुकी सी नजर मोहित थैंक यू मोहित नाउ आई नो व्हाट यू थिंकिंग व्हाई ऑन अर्थ इज दिस पर्सन अबाउट टू सिंग थ्रू अ स्क्रीन वेल फ्रेंड्स एम्ब्रेसिंग द न्यू नॉर्मल ब्रिंगिंग टू स्क्रीन वन पिक्सेलेटेड नोट अ टाइम इज ज्ञानेंद्र विश्वकर्मा फ्रॉम टीम एससी अगेन Thank you, Gyanendra. That was lovely. Okay, I think there's a lag in the connection. So, once upon a time, moving on, once upon a time, a peculiar genre of musical notes decided to take center stage. मैं एक चीज जोड़ना चाहूंगा कि मैं एक अच्छा शायर भी हूँ तो एक अपनी
Time, a peculiar genre of musical notes decided to take center stage and throw a wild party. Taking us through this whimsical journey is the wacky world of jazz music. Joining with us is this new face at IP, who after wowing the audience at several festivals, is ready to jazz up the evening now. Here's Vrinda Dharf, joining from the health team. Videography is not allowed in the studio concert. But I think she had a commitment, professional commitment, so she couldn't make it. Okay. It takes 72 to frown and 14 to smile. We talk about muscles, but when you have steps that match your smile, you have a dance performance like Sangeeta from Team Irvin taking into a rhythmic journey of beats. Sangeeta. Sangeeta is there with us. Thank you, Sangeeta. All right. The only thing that gets better with singing is more singing. Presenting yet another talent, connecting us musically, is Om Prakash with Project Rajput from Dungarpur, Rajasthan.
मेरे छोटे छोटे ख्वाब हैं, ख्वाबों में गीत हैं, गीतों में जिंदगी है, चाहत है प्रीत है, अभी मैं न देखूं ख्वाब वो जिनमें ना तू मिले, ले खोले होठ मैंने अब तक थे जो सिले, मुझको ना जितना मुझसे उतना इस दिल को तुझसे होने लगा एतबार, तन्हा लम्हा में अपने बुनता हूँ तेरे सपने, तुझसे हुआ मुझको प्यारो, पूछूंगा तुझसे कभी ना चाहूं मैं आना तेरे खाबो। थैंक यू ओम, ही इज देयर, थैंक यू। सो everyone, please give it up for all the virtual performers, because we are done with the virtual performers. Thank you, thank you. Okay, in the annals of music history there exists a mysterious and melodious phenomena that has captivated audiences since long, the legendary bathroom singer, often armed with a shampoo bottle as microphone and a heart full of dreams, has attempted Hawaiian guitar and music only at IP birthdays. Any guesses? Amrinder, give it up for Amrinder from Sanand. Sir, he's got his glass in his hand. टेंशन में डाल दिया। कितने बीयर पी हैं? बीयर कितनी हो गई हैं? अच्छा नहीं। मेरा
डिमांड बस ओके अ परफॉर्मर एंटरटेनर अ डाई हार्ट गोविंदा फैन अ लास्ट मिनट एंट्री गिव इट अप फॉर फुट टैपिंग मनीष फ्रॉम हेल्थ Wonderful. All right, we have what happens when wedding videos also become true stage live performances? Lights off, please. Okay, so this one. Oh my God, he's ready. Who's at the receiving end? All right. So give it up for a dance performance by Sir and Ma'am Arishans wearing for you.
Now we know who dances to whom. All right, lights on. The act. Hello, hello. Yeah, so the act cannot be complete without him. Who's at the receiving end today? We don't know. So, with calls to him. Calls to him have dropped by half. Next time you go near him, please watch out what you say, because you're being monitored. Give it up for Kamal from travel team. आप लोग सब सुन पा रहे हैं मेरे को? पीछे वाले थोड़ी देर के लिए छोड़ दो यार, नहीं तो आप ही की करनी पड़ेगी. हाँ, तो इस कहानी के सभी पात्र व घटनाएं काल्पनिक हैं. और इसका वास्तविकता से मिलना जुलना केवल एक संयोग है. पिछले सोमवार को क्या होता है, पिछले सोमवार को मैं जैसे ही ऑफिस में आता हूं, अपनी सीट पर बैठता हूं, मुझे एक मेल आती है. मैं उस मेल को देखता हूं, उसमें लिखा होता है कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर योर अप्रेजल एंड यू आर बीइंग प्रमोटेड. वो मेल मैंने देखी, मैंने किसी को भी नहीं बताया कुछ. तो उस मेल का प्रिंट आउट लेके मैं सीधा घर गया और मैंने घर जाके कहा, माँ अब हम भरपेट खाएंगे. मेरी माँ पुराने जमाने की निरूपर है. सच बेटा, सच, हम सच में भरपेट खाएंगे. मैंने कहा, हाँ माँ, बस अब गरीबी के दिन दूर हो गए हमारे. इतने में मेरे पापा जाते हैं, उनके अंदर ओम प्रकाश की आत्मा घुसी हुई है. देखो जी, मैं ना कहता था कि हमारा बेटा जरूर कुछ करेगा. उसके बाद उन्होंने बोला, बेटा तेरा कितना पैसा बढ़ा दिया है. मैंने कहा, पापा डबल कर दिया, डबल. मैंने कहा, बहुत अच्छे बेटा, तो लगे रहो. सर, ये बात मैंने इसलिए बताई कि मैंने गलती से डबल बोल दिया, अब डबल कर देना. थैंक यू. आइए आपको ना एक हास्य कविता सुनाते हैं जो यूपी के दूर दराज के गांवों में पाई जाती है. आप उसे एंजॉय करोगे. हमको भीता इंतजार भैया अपनी शादी का, पता ना था क्या होगा उसके बाद अपनी बर्बादी का. हमने भैया शहर की ऐसी जो रूपाई, दिखने में छोरा दिखती थी भैया हमारी लुगाई. जब हम शादी करके पहुंचे अपने गांव को भीड़ लगी थी दरवाजे पर, देखा हमने शाम को. बाहर आकर जो हमने देखा उसे कैसे करें बयान, बाहर खड़ी थी हमारी जो रूप पहने कच्छा और बनियान. देखते ही वो हमसे बोली, डार्लिंग हम चले दौड़ने. हमें लगा जैसे कह रही हो तेरी किस्मत फोड़ने. गांव भर में हो रही हमारी और जोरू की चर्चा, आसपास के गांवों में भी बटने लगे फटाफट पर्चा. अब तो भैया कठिन हो गया हमसे चलाना घर का खर्चा, कुछ दिन हमने और झेला फिर भर दिया तलाक का पर्चा. ठान लिया अब कभी ना करें ऐसी भूल, तुम भी भैया बच के रहना कभी ना करना ऐसी भूल. अच्छा, अब आ जाते हैं ऑफिस पे. ओ
ऑफिस में जैसे ही आप आते हो सबसे पहले आपको मिलते हैं संजय कश्यप। अच्छा संजय कश्यप क्या करते हैं? संजय कश्यप साल के 11 महीने। संजय भाई कैसे हैं आप? यार मत पूछ यार, इतना काम है यार, पूरी बिल्डिंग देखो, पूरा एडमिन देखो, सारे फील्ड में देखो, सारा काम करना पड़ता है यार, बहुत दिक्कत। संजय कश्यप साल के 11 महीने और संजय कश्यप इंक्रीमेंट वाले महीने में मैंने जो सिखाया मैडम से सिखाया, मैडम ने भी सबको सिखाया, मुझे कुछ भी नहीं आता। के बाद मिलते हैं आपको जोगिंदर। जोगिंदर यहां थे चले गए कहीं, ये बोल के तेरे को कल देखूंगा। अच्छा जोगिंदर जी के पास मैं गया एक बार, अपने रूम में बैठे हुए थे और कंप्यूटर पे आधे घंटे यूं बैठे हुए थे। मैंने कहा जोगिंदर जी क्या हो गया, आप ऐसे क्यों बैठे हुए हो? अरे यार इसीलिए तो कंप्यूटर पसंद नहीं है मेरे को। मैंने क्यों क्या हो गया? देखिए क्या लिखा आ रहा है इसमें, उस पर लिखा हुआ आया था प्रेस एनी की टू कंटिन्यू। उसके बाद मैंने कहा तो प्रॉब्लम क्या है, दबा दो। अरे मिलनी भी तो चाहिए कीबोर्ड पे। अच्छा जोगिंदर कभी क्या होता है, साल के 11 महीने मैं कहा जोगिंदर जी कैसे चल रहा है? अरे मत पूछ यार, सारा एडमिन देखो, सारी बिल्डिंग देखो, सारा पूरा संभालो, फील्ड बॉय का संभालो, पूरा करना पड़ता है। मैंने कहा अच्छा, और इंक्रीमेंट वाले महीने में मैंने जो सीखा मैडम से सीखा, मैडम ने सबसे सिखाया, मुझे कुछ भी नहीं आता था। अच्छा अब एडमिन में एक और रह गए हरिंदर जी। अभी निकलते हैं एडमिन से बाहर। अच्छा हरिंदर सिंह जी यही पूछा तो उन्होंने भी यही जवाब दिया, मैंने जो सीखा मैडम से सीखा, मैडम ने भी सब कुछ सिखाया। मैंने कहा अरे वाह, तीनों एडमिन का यही है यार, वेरी गुड। अच्छा एक बार जोगिंदर ने फोन किया हरिंदर को, अरे कहाँ रह गया तो, 11 बज गया, ऑफिस का टाइम शुरू हो गया, कहाँ है तू, काम कौन देखा जा रहा? तो हरिंदर बोला अरे जोगिंदर में लेट नहीं हुआ, नेहरू प्लेस में मीठा पानी बट रहा है, ये पीने रुक गया था। जो इतना सुनते ही जोगिंदर बोला मीठा पानी रुक गया, मैं और संजय भी आ रहे हैं। अच्छा अब हमारे गौरव पांडे हैं, गौरव पांडे एक एक्सेप्शनल कोऑर्डिनेटर है। आप उन्हें कोई चीज दे दो जब तक वो खत्म नहीं हो जाती वो आपके पीछे लगे रहेंगे। गौरव यहां नहीं है, कोई बात नहीं। गौरव पांडे जनरली बड़ी क्विक रहते हैं, बड़े जल्दीबाजी में रहते हैं और वो बोलते हैं कुछ ऐसे, हेलो सर, हाउ आर यू सर। और कैसे हैं सर, ऐसे करके बोलते हैं। एक बार मेरे पास आए बोले सर ये डॉक्यूमेंट ले लो, इन्हें वीजा लगवाना है, इन्हें कल जाना है। मैंने कहा ठीक है, मैं लगवा देता हूँ,
मैं लगवा देता हूँ, लेकिन लव इसमें फोटो नहीं है, फोटो दे दो, वीजा तो लगवा, फोटो कल दे देंगे ना। मैंने कहा वीजा लगवा लूँ फिर फोटो दे दोगे, तो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अच्छा एक इंसिडेंट और याद आया, गौरव का पांडे का मेरे पास कॉल आता है सुबह 9 बजे, और वो स्टार्टिंग हमेशा ऐसे ही करते हैं, चाहे कितना ही बड़ा धमाका देने वाले हो स्टार्टिंग प्यार से ही करेंगे वो। हेलो सर, हाउ आर यू सर, कैसे हो सर? मैंने कहा मैं तो अच्छा हूँ सर। सूरज सर ना जयपुर जा रहे थे, जयपुर दिल्ली से जयपुर। मैंने कहा हाँ हाँ जा रहे थे सर। वो ना एयरपोर्ट पहुंच गए। मैंने कहा हाँ हाँ एयरपोर्ट पहुंच गए सर। वो ना सिक्योरिटी वाला उन्हें अंदर नहीं जाने दे रहा। मैंने कहा क्यों नहीं जाने दे रहा? सर उनके पास टिकट नहीं, उनके टिकट बुक कर दो। अनिल सर चले गए वो लास्ट मोमेंट पे। मैंने उन्हें बोला था सर आपका कुछ कर रहे हैं। मैंने कहा नहीं नहीं मेरा कर तो दो, लेकिन जरा ध्यान रखना, कमी सकना ठीक है सर। अच्छा अनिल सर को ना पिछले 6 महीने से ना विदेश घूमने जाना, पिछले 6 महीने से, और वो कॉल करके बोलते हैं कमल यार जापान का बताओ यार, जापान का टिकट बताओ यार, इस बार तो जाना यार, बहुत दिन हो गए, मैं खाली कहता रहता हूँ कभी जाता नहीं, इस बार मुझे जापान का देख के बताना। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सर, बाकी को तो करने दो, इंजॉय बाकी को करने दो, जरूरी थोड़ी है सब कुछ सेम हो जाए आपकी तरह। हाँ भाई सही टाइम पे आ गया, आपका ही नाम ना दिला। अच्छा फिर अनिल सर का फिर अगले महीने फिर कॉल आया, यार पीछे तो जापान तो जा नहीं पाया था, मैं जाऊँ, मैं जाना है साउथ ईस्ट एशिया जाऊँगा, कुछ बता दे रहा प्लान ना बता दे, टिकट बता दे, ले देता हूँ। मैंने कहा ठीक है सर बताता हूँ। मैंने उन्हें दे दिया, वो फिर नहीं गए। फिर 2 महीने बाद कॉल आया, यार कमल यार सब जाना है थाईलैंड तो कम से कम जाना है, मैं खाली कहते ही रहता हूँ, जाता वाता हो नहीं कहीं, सब लोग कहते रहते हैं कि तुम जाते वाते हो नहीं, बच्चों को परिवार को सबको बोल दिया मैं जाता नहीं हूँ। मैंने फिर उनको बना के दे दिया। अब देखो धीरे धीरे देखो, पहले वो जापान जा रहे थे 5 लाख का खर्चा, फिर वो साउथ ईस्ट एशिया आ गया 4 लाख का, अब थाईलैंड आ गया 3 लाख का, अब वो आ गए थिम्पू पे। कह रहे यार मेरे बताया बहुत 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 बीच रखा टाइम नहीं रहता, मगर थिम्पू जाना है मुझे, इस बार तो जाना ही है, बहुत दिन आगे कहते रहता हूँ, जाता आता तो नहीं हुआ। तो मैंने उन्हें थिम्पू का ही बना के दे दिया। मैं चलो सर आप थिम्पू चले जाना। उसके 2 महीने बाद ना मैंने कहा सर ने कुछ टिकट का ऑप्शन मांगा था, फिर मैंने उन्हें कॉल किया संडे को, बारिश हो रही थी, मैं सर आपको कहीं जान, वो आपने कुछ मांगा था आप जा नहीं रहे क्या? जाता रहा हूँ मैं। मैं सर कहाँ जा रहे हो? रोहिणी सेक्टर 15। मैंने कहा सर आप पीतमपुरा रहते हैं, आप जा रहे हो रोहिणी सेक्टर 15 सर, मतलब 4 किलोमीटर का डिस्टेंस है। अरे डिस्टेंस 4 किलोमीटर ना, बारिश हो रही 4 घंटे लगेंगे पहुंचने में, इतना टाइम थाईलैंड पहुंचने में लगता है। तो इस तरीके से उनके प्रोग्राम शिफ्ट होते जा रहे हैं। अच्छा हिमांशु सर, हिमांशु सर बड़े सोफिस्टिकेटेड पर्सन हैं, वो आपसे बड़े प्यार से बात करते हैं, और वो हमेशा ये ध्यान रखते हैं कि भाई किसी से बात कर रहे हो तो उसके टाइम की वैल्यू करो, अपने टाइम की वैल्यू करो, काफ़ी ध्यान रखते हैं। ही इज़ अ जेंटलमैन, और मैं उन्हें बहुत पसंद करता हूँ, तो वो जनरली कॉल करते हैं तो इसी तरह बात करते हैं। हाय हाय कमल, कोई कर दो यार सही, इसको ऑन तो है, पीछे नहीं आ रहा, आप प्लीज सब चुप हो जाइए, आपको मेरी आवाज आ जाएगी वहां तक। कौन बोला वॉल्यूम?
आपकी मिमिक्री करनी है, दिखाओ मुझे शक्ल, दिखाओ शक्ल, दिखाओ बोलने में कौन बोला। अरे रमेश सर गलती हो गई, अरे सर गलती हो गई सर आप आगे आ जाइए सर आप थोड़ा आगे आ जाते तो आपका भी हो जाता। अच्छा मैं हिमांशु सर की बात कर रहा था, तो हिमांशु सर कॉल ऐसे करते या कमल, गुड इवनिंग कमल, दिस इज हिमांशु दिस साइड, आप मुझे जरा कुछ ऑप्शंस बता देंगे, ऐसा करते हैं वो, और हमेशा गुड आफ्टरनून गुड इवनिंग इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखते हैं। एक बार तो उन्होंने मुझे कॉल किया 3:55 PM पे, गुड आफ्टरनून कमल मुझे भोपाल की जरा कुछ ऑप्शन दे दो, मैंने उन्हें ऑप्शन दे दी। फिर उनका कॉल आया 6 मिनट बाद, गुड इवनिंग कमल जी, सब गुड इवनिंग यार, मैंने कहा ये कैसे हो गया, अभी तो आफ्टरनून चल रहा था फिर मैंने देखा मैं, अरे क्या बात है यार, हो गया। एक बार क्या हुआ, वो मुंबई में फंस गए, अब उनकी फ्लाइट मिस होने वाली थी, उनका कॉल आया और वो बड़ी जल्दबाजी में बोल रहे थे, कमल मेरी फ्लाइट मिस हो सकती है। मैंने कहा सर फ्लाइट छोड़ो, आपकी सोफिस्टिकेशन खराब हो रही है। अरे अच्छा कहते मैं कहते मैं दोबारा करता हूँ, हाय गुड इवनिंग कमल मेरी फ्लाइट मिस हो जाएगी। कह रहे क्या करूं, मैं कहा सर देखो आप उनको ना हमेशा एयरलाइन काउंटर पे जाके अपनी अर्जेंसी बताओ और वो आपकी हेल्प करते हैं। ओह ओके ओके राइट ओके राइट, वो ऐसे करके चले गए। अब क्या हुआ, उसी दिन उन्होंने गदर फिल्म देखी थी, अब उसी दिन उन्होंने गदर फिल्म देखी, सन्नी देओल पंजाबी आदमी के अंदर घुस जाता है गदर फिल्म देखते ही। अब वो एयरपोर्ट पर पहुँच गए, उनको बोला मेरी फ्लाइट है, मैं लेट हो गया हूँ, मुझे जाने दो। ना सर आप लेट तो गए हो बट आपका टाइम निकल गया, इतने मन गुस्सा आ गए, वो सनी देओल बन गए, बोले एक बोर्डिंग पास पे मोहर नहीं लगेगी तो क्या ये सिक्का दिल्ली नहीं जाएगा। मुझे मेरे परिवार से मिलने से कोई स्पाइस जेट कोई इंडिगो नहीं रोक सकते। उसके बाद उन्होंने गलती तो यहां कर दी, ये बोल दिया एयर इंडिया जिंदाबाद, एयर इंडिया जिंदाबाद। 10 मिनट बाद मेरा कॉल आया, या गुड इवनिंग कमल वो मुझे नहीं जाने दे रहे। मैंने कहा सर अर्जेंसी बताने का भाषण थोड़ी देने, मैंने कहा आप ये बोलना। फिर वो दोबारा गया, या हाय मेरी फ्लाइट है वो मिस हो जाएगी, मेरे को बहुत अर्जेंसी है। क्या अर्जेंसी आपकी बताओ। वेल अगर मैं आज रात को नहीं पहुंचा तो कल सुबह ऑफिस नहीं पहुंच पाऊंगा, फिर मेरी पूरी टीम वर्क फ्रॉम होम ले लेगी। जाने दिया, फिर वो आ गए। ऐसी एक बार फंस गए एयरपोर्ट पे पद्मा जी, अब पद्मा जी ने भी गलती ये करी, उस दिन इन्होंने गदर फिल्म देख ली। अब इनसे ही बोला आपको जाने दे, अरे ऐसे कैसे जाने नहीं देगा, तो तुम क्या सोच रहा है, एक बोर्डिंग पास पे मोहर नहीं लगेगा तो क्या ये मजुवन चरिल केशवन नायर पद्मा कुमार दिल्ली नहीं जाएगा। तो उसने बोला हाँ मजुवन चरिल केशवन नायर पद्मा कुमार, सर सर टिकट आपने एक ली है और 4 आदमी एक औरत, 5 लोग कैसे जाएंगे। बोला सर इतना बड़ा नाम आपका, तो उसके बाद उन्होंने इनको जाने दिया और बोला सर इतना बड़ा नाम है आपका, आप तो हमारे हमारे देश की धरोहर है। हाँ मैं IP का भी धरोहर है
ऐसे ही फंस गए एक दिन अनिल बंसल एयरपोर्ट पे। अनिल बंसल जी ऐसे एयरपोर्ट पर गए, अरे अरे जाने था तुम समझ रहे हो, टैक्सी ऐसे लेट आ रही, वो प्रभास कहीं चला गया, वो बताया नहीं, वो रणवीर को ढूंढ रहा हूँ, कोई मिल रहा है, वो जाने तो ना। उन्होंने कहा नहीं नहीं सर आप लेट हो, आप नहीं जा सकते। ठीक है नहीं जाने दे रहे ना, कल अशोक नायक को तुम्हारे ऑफिस भेजूंगा फिर देखना। फिर मत कहना नायर दारू पी के दंगा करता है। अच्छा अब 60% पुरुषों की मिमिक्री हो गई, अब 40% हमारे यहाँ औरतें भी हैं। बहुत लंबा हो जाएगा, खत्म कर देता हूँ। मेरे पास जितना है सर उससे डबल और है मैटर। अच्छा कृतिका का है, हमारे ऑफिस में आपको किसी भी फ्लोर पे उस फ्लोर का बंदा मिले ना मिले वहां कृतिका जरूर मिलती है। कहीं से भी दाएं बाएं जाते हुए आपको मिल जाएंगी। और कभी कभी तो मुझे शुरू में डाउट हो गया कि ये लिफ्ट में ही रहती है। एक बार ये मेरे पास आ गए और मेरे को बोलती हैं सर इस बार ना हम बर्थडे पे ना सरप्राइज नोट लिख रहे हैं, इस बार हम बर्थडे पे सरप्राइज नोट लिख रहे हैं और ना इस बार ना आपके कलीग कमल किशोर का बर्थडे है, कुछ लिख दोगे? मैंने कहा कमल किशोर का बर्थडे है? मैंने कहा कमल किशोर तो मैं ही हूं। वो एकदम से यू आप कमल किशोर तो आपके साथ कौन बैठे? मैंने कहा वो किशोर सिंह है। फिर ये एकदम से ओह माय गॉड ये मेरी पहली नौकरी है, मैंने क्या कर दिया। सच अ बिग ब्लंडर, अब थोड़ी देर में दुनिया खत्म हो जाएगी, सब मर जाएंगे। मैंने कहा कुछ नहीं होगा ऐसा। फिर ये चली गई। अच्छा सात्विका का भी है यहाँ पे। मैं सात्विका से जब पहली बार मिला तो मुझे लगा यार भी इतना मीठा बोल रही है, इनके मुंह में मीठा पान है क्या? बाद में पता चला परमानेंटली मीठा पान है। तो इनको मैंने को कुछ बोला, मैंने कहा हमारे यहाँ कुछ सिग्नल का प्रॉब्लम है, कुछ बूस्टर वगैरह लगवा दो। तो ये मैंने इनसे पूछा मैडम क्या स्टेटस है उसका कुछ है क्या? मैंने ना कमल मैडम से बात की थी। मैंने ना मैडम से बात की थी। मैंने कहा फिर? मैडम ने सुनी नहीं। अच्छा कविता मैडम हमारे साथ, ज्यादा बातचीत नहीं होती, बट मैंने जितना मतलब उनका ऑनलाइन वगैरह देखता हूँ तो मुझे लगता है वो अपनी खुद की फेवरेट है। उनका सीधा हिसाब है कि भाई कोई कुछ बोले ना बोले मैं तो अपनी फेवरेट हूँ, ठीक है? और कभी कभार वो अपना रोज सुबह एक फोटो खींच के ऑनलाइन डाल देते हैं, वो डाल देते हैं। और एक बार तो सुबह वो जब मुझे लगता है ऑफिस आती होंगी तो शीशे में जाके कहती होंगी उफ तुम्हें कोई हक नहीं जो सुंदर दिखने का। और सिर्फ इतना ही नहीं अपनी एक दूसरी प्रोफाइल से ये भी ऑसम भी लिख देती हूँ उस फोटो को।
अच्छा हमारे पास है संजीता गौरी, संगीता गौरी कुछ इस तरह के शब्द बहुत बोलती हैं, शुक्रिया मेहरबानी इस तरह के शब्द बड़े बोलती रहती हैं। तो ऐसे ही मैं एक दिन उनसे सुबह मिला, मैंने कहा कैसे हैं मैडम आप, बोली हम कैसे हैं ये जरूरी नहीं है। हम कैसे हैं ये जरूरी नहीं है, जरूरी ये है कि हम कैसे थे और कैसे रहेंगे। मैंने कहा बहुत अच्छा है मैडम, आई होप आपकी जिंदगी बहुत अच्छी चल रही होगी। दिन रात के इंतजार में कट जाता है। और रात दिन के इंतजार में कट जाती है। मैंने कहा मैडम ये तो नॉर्मल है मैडम, कंसल्टिंग फॉर्म में ऐसा होता है। फिर मैंने कहा लेकिन आपका अंदाज बड़ा शायराना हो रखा है। तो उन्होंने बोला वक्त के जख्मों को कोई शायरी कहे उससे भी गम नहीं, तकलीफ तो तब होती है जब लोग वाह वाह करते हैं। मैंने कहा मैडम मैं इतना समझ नहीं पाऊंगा, मेरी 10वीं में कंपार्टमेंट आई थी, मैं जा रहा हूं। अच्छा कुछ सर बहुत ज्यादा तो नहीं हो गया। अच्छा कुछ लोग हैं हमारे पास, उनका एक्ट तो अभी नहीं करता बट उन्हें एक एक लाइन में खत्म कर देता हूं। हमारे यहां पे शाहिद सर, शाहिद सर कुछ बोलते ज्यादा नहीं है लेकिन जब वो चलते हैं तो मुझे ऐसा लगता है बैकग्राउंड में गाना बज रहा है, मैं कभी बतलाता नहीं पर अंधेरे से डरता हूं मैं मां। फिर शाहिद सर से पूछो सर कैसे हैं, फिर वो निकले तुझे सब है पता मेरी माँ। अमरिंदर सिंह बड़ा अच्छा गाना गाया उन्होंने। वो जनरली क्या करते हैं कभी कभी रतन सर के कैबिन से तेजी से निकलते हैं और यू करके निकलते हैं और कहते हैं हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया। बाहर जाकर वो सिगरेट जलाते हैं, जब वो निकलते हैं तो ये बोलते हैं सॉरी माय मिस्टेक गड़बड़ हो गई, जब वो निकलते हैं तो बोलते हैं मैं जिंदगी का साथ निभाता चला गया, और बाहर जाके वो सिगरेट जलाते हैं और कहते हैं हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया। फिर वहीं पे उनकी कार खड़ी होती है बड़ी सी, उसे देखकर कहते हैं जो मिल गया उसी को मुकद्दर समझ लिया। फिर एक लंबा सा आदमी वहां से जा रहा था तो उसकी हाइट देख के बोले जो खो गया उसको बुलाता चला गया। अच्छा हमारे पास है ऐश्वर्या परातू, ऐश्वर्या परातू जब चलती हैं तो उनके पीछे गाना बजता है तने चारों खानी चित कर देगी तेरे पुरजे फिट कर देगी कट कर देगी तेरे दांव से बस कर देगी तुझे भी चित कर देगी ऐसी धाकड़े है धाकड़े। एक और है हमारे पास, एक और है हमारे पास संजय अग्रवाल जी, वो भी ज्यादा नहीं बोलते लेकिन जब वो बैठे होते हैं तो बैकग्राउंड में उनके भी गाना बजता है ये है मेरी कहानी खामोश जिंदगानी सन्नाटा कह रहा है तू जुर्म सह रहा है।
सर सर मेरा मेरा खत्म नहीं होगा, मैं अब थक चुका हूँ। अच्छा ये आज हमारे यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने गाना वगैरह सब लोग गाया, सब लोगों ने काफी सारे गाने गाए सर, लोगों ने इंटरेस्ट लूज कर दिया। अच्छा हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों ने गाने गाए लेकिन जजेस तो थे ही नहीं, हमारे यहाँ जजेस नहीं था तो आज जजेस भी बिठा लेते हैं। पहले जज है हमारे रतन छाबड़ा जी, दूसरे जजेस हैं हमारे सीमा गुप्ता जी, तीसरे जजेस हैं रघुवेश रंजन और चौथे हैं पद्मा सर। अब जैसे जैसे किसी कंटेस्टेंट ने यानी चलो मैंने ये गाना गा दिया, हो गई मैली मोरी चुनरिया कोरे बदन सी कोरी चुनरिया, फिर मैं गाना बंद करता हूँ तो पहले कमेंट देते हैं रतन सर, हाँ भाई ये क्या गाया तूने, ऐसे गाते हैं कोई गाना? मैं बताता हूँ कैसे गाते हैं, 1 2 का 4, 4 2 का 1, माय नेम इज रतन। ये जो रतन शब्द है ना इसमें सुर है, मैंने कहा हाँ हाँ सर सुर है, बिल्कुल सुर है, मैं ध्यान रखूंगा इसका। अगला कमेंट देना था सीमा गुप्ता जी को, देखो तुम कहाँ से आए हो। मैडम मैं आगरा से आया था, कुछ पीठा वीठा लाए हो वहां का? नहीं मैडम मैं कुछ नहीं लाया। फिर तो भिखारी गाया है ना। अगला कमेंट आया रघुवेश सर का, रघुवेश सर ने बोला क्या गाते हो बेटा, क्या गाते हो, ऐसे ही गाते इतना ही गाते हो बेटा? ये जो चौथी लाइन में तुमने सुर छोड़ा ना, इसको पकड़ लो बेटा, उसके बाद भी नहीं रुके, क्या गाते हो बेटा, क्या गाते हो। क्या गाते हो बेटा एक मिनट। इसके बाद उन्होंने बोला अरे पद्मा आप कुछ बोलेंगे, तुम चुप होएगा तभी तो बोलेगा। सारा लोग बोलता जा रहा है, मैं कब बोलेगा? ए अगली काउंटिंग इधर से करना, मेरा नंबर फर्स्ट आना चाहिए, आईपी का धरोहर है। फिर पद्मा सर ने कमेंट दिए, हाँ बहुत अच्छा गाया तुम, बहुत अच्छा गाया, बहुत तरक्की करेगा, आगे बढ़ेगा तेरा, बहुत अच्छा गाया। हाँ रघुवेश बोलो कुछ, क्या गाते हो बेटा, अरे अरे खत्म हो गया, चलो ठीक है, बाय बाय जी, ओके जी, बाय, थैंक यू। हेलो एवरीवन, वन सेकेंड, गिव इट अप फॉर कमल प्लीज एवरीवन। And let me tell you, he had an appointment with the doctor which he postponed specially because of all of us and he had to perform. So give it up. Thank you, Kamal. Yeah, thank you, Kamal, and thank you, Anil, who also postponed his trip for this event. Thank you so much. And thank you, Shilpi. Thank you, Tanya. We're not done yet. wait. There are underdogs. And there are underdogs.
who know how to kill it in the wild, presenting a wild card entry. You may choose to ignore or love at your own risk. Nobody knows. Bathroom singer graduated. Everyone, please your attention. This is the last 2 minutes. Please have your patience. Where is Ashijit sir? He's walked off only. It's only. Okay. Lights. Taking you back to school for the people who belong to our era. My era, sorry. Hello?
हेलो हेलो हाय एवरीवन आई नो आई थिंक तन्या कुड डू समथिंग बिकॉज आई थिंक देयर इज आई थिंक देयर एक्सपोस्टेड बियर सो प्रॉब्ली वी शुड डू समथिंग अबाउट दैट see I can see that I don't know whether I know everybody is waiting to have their snacks and dinner and whatnot but I think this is I hope all of you will agree this is amazing right so such an amazing evening spent with our colleagues and we discovered so much talent here I never knew it looked like Samrat theme is filled with all sorts of you know art forms dance song and what not and similarly other teams amazing and I think this was I must thank Tanya and team for putting together this and of course when she told me you must be there I never expected this to be so entertaining and such a I must say that there was not even a moment where any of us felt bored Kamal thank you very much and you know you are such a guy observing every so we have to be careful now in front of you how we and I must say you know the best one in your list of people whom you did was Sanjita's you know she does this thing with me also so I say I can but this evening was special look at what we did we landed on the moon so as Ashwajit said 25 years ago he never thought you know IP will be like this and we don't have to take another 25 years to be the best one in the world right so we can make it happen in 5 years and we can tell him it's happening because of us not because of him right so that is the challenge so that is the challenge let us all work hard and smart it's not enough to work hard right we have to work smart to make it the best development sector consulting firm in the world and I can tell you it's not because of the beer I had you know till now there was white dominated consulting firms which is considered the consulting firms from the developed world be it US or UK or other European countries or black but now people realize the world is not just black and white there is brown not gray we are brown right so now people feel to be truly inclusive you need to have a brown skin also in the room so we could be that brown agency in the world who is leading the voice of development in the so on that I would like to thank you all and there will be more such I am sure there will be more such and you can trust Tanya with that there will be more such fun events and please enjoy your drinks and snacks and have a wonderful evening thank you very much I have to tell you that each participant is going to get a certificate and a huge hamper interesting hamper so please collect it before you leave I have to invite the corporate communication team right up here because they have worked untiringly. They have worked so hard and I know Sapna, Priyanka, Priya, Roshni, Shilpi and Dina. And Anil, please come here and we salute you because you cancelled your leave and agreed to be with us. And Jugender and Harinder who really, really, really worked hard. I don't know where they are. I don't think they had to go because there was a death in the family. Thank you so much. Thank you all of you. I think you really worked very hard for this. And even streaming it live was the first time we've ever done it. I think we've done it for the first time. So I think kudos to all of you.
There's a birthday celebration. Would you like to say something? Thank you very much. And I think Tanya ma'am, communication team and Shilpi, the finally Joski jo awaaz hai humne suni aaj, melodious awaaz bhi. The chillati whatever that, but it was quite good. And like everybody, hello, like everyone just mentioned that we have just completed 25 years, we have landed on moon. So in next 5 years, I don't know about white, grey or brown or whatever is black, but I'm definitely sure that IP Global will reach great heights, and definitely you youngsters are future of IP Global. I'm sure. हम नहीं हैं हम तो बिल्कुल भी हम ऊपर से देखेंगे बट ऑन ए सीरियस नोट द यंगस्टर्स आर द फ्यूचर एंड आई एम रियली हैप्पी टू सी ए ब्लेंड ऑफ यूथ कमिंग इन दिस ईयर एंड आई एम श्योर इन नेक्स्ट 5 to 10 ईयर्स यू गाइज आर गोइंग टू लीड आईपी ग्लोबल टू ग्रेट हाइट्स ऑल द बेस्ट बाय थैंक यू सो मच कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन टीम थैंक यू सो मच तान्या मैम So we'll just end the celebration with the birthday celebration. So all the people who had their birthdays in August would request all of you to please come. So till 23rd of August, please call out the names. Pritika. Vikas Singh, Kashif, Usha Ma'am, Priyanka Nagpal, Gajender, Himanshu Soni, Anchita Sharma, Surendra Pal, Chavi, Shahid Ji, Avantika, Ashwak, Dr. Ashish, and Cheshta, and Dilip. I'm repeating the name again. I'll repeat the name again. Vikas Singh, Kashif, Usha Ji, Himanshu Soni, Anchita, Surendra Pal, Shahid, Avantika, Dr. Ashwak, Cheshta, Dr. Ashish and Dilip. But not in